Hello friends, good day. Hope you guys are doing well. I'm doing well too. Firstly, sorry for being late in posting this video. I'll try to be more regular year on. Today's poem is dedicated to my personal pure belief in God, the Creator, the Power, whom I don't give any name to, who has come in my life to my help in various forms and as family, friends, strangers, a lesson, a dream, a thought, an action, a belief, in goodness, in humanity, in spirit, and in love. He will never show his face, his real face, in the form you want. He is omnipresent. He is everywhere. I see him everywhere, and I just feel his presence, his love, his care. So this is my poem dedicated to God. Bhagwan, mera pita, meri mata, mera bhai, meri behen, mera parivar hai. Nahi main uska gulam hu, na hi bhakt, na hi usko kisi mazhab ki aad mein main pyar karta hu. Wo mera sacha dost hai, mera pyara mitra hai. Bhagwan, nahi wo sikata hai auron se tu nafrat kar. नहीं वो कहता है औरों का नज़रिया गलत है, ना ही उसे मैं मंदिर में ढूंढता हूँ, ना मस्जिदों में, ना ही तस्वीरों में, ना मूर्तियों में. वो दिखता है मुझे खुद में और दूसरे इंसानों में. भगवान, वो रहता है मेरी सोच में, मेरे व्यवहार में, मेरी इंसानियत में, मेरे प्यार में. नहीं उसे मिलने के लिए मुझे कोई पंडित चाहिए, ना कोई मौलाना. मेरी उसके प्रति श्रद्धा ना कोई किसी श्लोक के मोहताज है, ना किसी आरती, ना किसी पूजा की, ना किसी पाठ की. आंखें बंद करते ही वो मेरे सामने आता है, मेरी सुनता है, मुझसे बातें भी करता है. भगवान, उसका ना कोई रूप है, ना कोई रंग, ना कोई नाम है, ना कोई धर्म. वो बसता है इन हवाओं में, इन फिजाओं में, इन बहती धाराओं में, एक बच्चे की मुस्कुराहट में, मेरी इन सांसों में, मेरी धड़कनों में, मेरे वजूद में. मैंने आज एक रोते हुए इंसान को हंसाया, इसी बहाने मैं आज अपने रब को मिलाया. यही है मेरी कविता पोएम फॉर गॉड. आशा है आपको पसंद आई होगी. आई विल ट्राई टू ब्रिंग यू माई न्यू क्रिएशन सून. मैं अपनी नई कविता शायरी ज़रूर से जल्द आपके सामने प्रस्तुत करूँगा. थैंक यू, धन्यवाद. स्टे सेफ, अपना ख्याल रखिए एंड टेक केयर.